हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मैं सुनील और आप देख रहे हैं अपने यूट्यूब चैनल से ऑटो पार्ट्स। तो आज मेरे पास में हीरो की स्प्लेंडर प्लस BS6 2021 मॉडल बाइक आई है। तो इसके अंदर एक प्रॉब्लम आ रही है जो कि हर बाइक के अंदर स्टार्टिंग में आती है कि क्या होता है कि उसके अंदर जो टैपेट सेटिंग होती है वो काफ़ी आवाज़ आती है नई बाइक के अंदर। तो वो सेटिंग कब होती है, कैसे होती है, वो सारी डिटेल इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिए और चैनल पे नए तो सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक भी कर देना। तो चलिए करते हैं शुरू। तो सबसे पहले इसके अंदर मैं आपको दिखाता हूँ इसके अंदर क्या प्रॉब्लम आती है और वो किस टाइम सेटिंग होती है। तो मैं सबसे पहले आपको सामने बाइक को कर देता हूँ स्टार्ट। तो ये देख लीजिए बाइक स्टार्ट है। तो अब इस बाइक का अब तो क्या है, इसका इंजन बिल्कुल ठंडा है। अब जितनी भी ये ज़्यादा बाइक गर्म होगी तो उतनी इसकी जो टैपेट की आवाज़ है वो बढ़ जाती है। तो उसके अंदर कंपनी का तो रूल ये होता है कि बाइक को आप खरीदने के बाद में फर्स्ट या सेकंड सर्विस के अंदर सेटिंग होती है इसकी। परंतु इस बाइक के अंदर अभी तक किसी ने सेटिंग नहीं की और ये बाइक चल भी काफ़ी चुकी है, जो कि 25,000 चल चुकी है, 25,000। और आज इसके अंदर कस्टमर आया कि क्या है, पहले गर्म बाइक के अंदर देखी तो आवाज़ काफ़ी ज़्यादा आ रही, तो ठंडी बाइक के अंदर कम आ रही। तो आज इसके लिए मैंने इस बाइक को थोड़ा ठंडा कर दिया क्योंकि इंजन का काम है, थोड़ा गर्म होगा तो हाथ से काम नहीं होता इसलिए। तो अब इसकी हम सेटिंग करेंगे। तो सबसे पहले हम सेटिंग करने के लिए क्या चीज़ करें, जो कि ये मैग्नेट के ऊपर जो एक 6 नंबर का एलन का एक नट दिया होता है, इसको खोलना है। और इसके बाद में जो ये टैपिट के ऊपर दो जो नट आते हैं इसको खोलेंगे। तो इसके बाद में किस टाइप से इसकी कितनी वाल कलर रखने हैं वो भी आपको दिखा देता हूँ। तो गाइस मैंने इसके जो टैपेट के कवर है वो खोल दिया और ये जो साइड की प्लेट है हेड की ये भी खोली क्योंकि इसका जो टाइमिंग है वो सेट करना पड़ेगा। और एक जो मैग्नेट की टाइमिंग को देखते हम ये भी खोल लिए। तो इसके अंदर मैंने प्रॉपर क्या हम टाइमिंग मिलाने के बाद में मैं आपको दिखा देता हूँ इसकी टाइमिंग कहाँ पे मिलानी होती है। अगर आप टाइमिंग को उल्टा रख दोगे ना तो भी ये सेट नहीं होगा। अब क्या कोई का क्या करते कि यहाँ पे टी ले आते निशान और टाइमिंग सेट कर देते, परंतु ये जो आपको एक छोटा सा निशान दिख रहा है ये इस तरफ नहीं होता, इस तरफ होता है। तो क्या है, वाल टाइट होते हैं, तब भी आप वाल लूज कर दोगे तो बाइक के अंदर क्या ज़्यादा आवाज़ बढ़ जाती है। तो इसके लिए सही इसका टाइमिंग होगा, इसके बाद भी वाल आप सेट कर सकोगे। तो हम सबसे पहले टाइमिंग मिला देते। तो गाइस जो टाइमिंग की सेटिंग है वो हो चुकी है और जो कहाँ पे सेटिंग होती है वो मैं आपको क्लियर दिखा देता हूँ और इसके बाद में टैपेट की जो वाल कितने लूज है वो भी दिखा रहा हूँ। तो सबसे पहले मैंने क्या किया, जो स्पॉकेट को आप दिख रहा है इसके अंदर जो सामने पॉइंट होता है और एक इसको स्पॉकेट के ऊपर पॉइंट होता है, इसको खोलने का मकसद यही है कि टाइमिंग सही सेट हो। तो वो सामने इसके बाद में आप मैग्नेट के ऊपर देखोगे तो आपको एक छोटा सा जो टी है इसका निशान मिलेगा, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये देख लीजिए जो आपको एक टी लिखा हुआ है और इसके एक साइड में छोटी सी लकीर है, वो लकीर इस जो सामने बॉडी होती है इसके सेट होगी तो तभी हमारा जो पिस्टन है वो टॉप पे आएगा। तो अब जो टाइमिंग की सेटिंग है वो पूरी क्लियर हो चुकी है। तो अब आपको मैं टैपिट दिखाता हूँ इसके कितने लूज है। तो आप देख लीजिए टैपिट है, इसके अंदर साइड प्ले होनी चाहिए परंतु जो ऊपर नीचे प्ले वो काफ़ी ज़्यादा है। और एग्जॉस्ट का इसको भी हम देख लेते हैं, इसके अंदर भी काफ़ी ज़्यादा प्ले। तो अब इसके अंदर वाल की जो सेटिंग होती है वो कितनी रखनी चाहिए वही मैं बताऊंगा। मेरे पास फिलर गेज है परंतु फिलर गेज से सेटिंग नहीं करूंगा क्योंकि हर किसी के पास में फिलर गेज होता नहीं है। तो इसके अंदर मैं मेरे अंदाज से सेट कर दूंगा और फिर आपको दिखाऊंगा कि इसके अंदर मैं कितनी सेटिंग रखता हूँ। तो गाइस जो सेटिंग है वो मैंने कर दी है। वो सेटिंग किस चीज़ से होती है, जो 8 का एक स्पैनर होता है रिंग और एक जो इसकी चिड़ी आती है जो टैपेट की होती है इसकी मदद से होती है। तो अब इसके अंदर मैन जो वाल क्लियरेंस है वो कितनी रखी है, जो इनलेट का वाल होता है इसके अंदर मैंने ओनली साइड प्ले लूज साइड प्ले रखी है, ऊपर नीचे की प्ले बिल्कुल भी नहीं रखी है। ये कारण क्या है, अगर सर्दी का मौसम होता तो थोड़ी बहुत मेरे को इसके अंदर प्ले ऊपर नीचे की रखनी पड़ती। 0.05 mm मैं इसकी प्ले रखता है ऊपर नीचे की। परंतु अब क्या गर्मी की मौसम है तो क्या बाइक का इंजन ज़्यादा हीट होगा, तो इसलिए मैंने थोड़ा वाल को टाइट किया। इसके अंदर साइड प्ले फुल है परंतु ऊपर नीचे प्ले बिल्कुल नहीं है। अब जो आप एग्जॉस्ट का वाल देख रहे हो इसके अंदर थोड़ा सा जो ऊपर का प्ले है इससे मैंने इसके अंदर कम रखा है। अब उसके अंदर थोड़ा क्या है, साइड प्ले ज़्यादा था परंतु इसके अंदर मैंने थोड़ा सा कम रखा, बिल्कुल थोड़ा सा। तो इसकी मदद से हम क्या करेंगे, जितने भी अगर ज़्यादा बाइक गर्म होगी ना तो भी ये आवाज़ नहीं करेंगे और ना ही बाइक के अंदर प्रॉब्लम आएगी। अब ज़्यादा हम आवाज़ के लिए इसको टाइट कर देंगे तो बाइक के अंदर दम घुटने जैसी प्रॉब्लम आएगी। तो इसलिए आप क्या करें, इसके इनलेट के अंदर साइड प्ले रखें, लूज साइड प्ले, और इसके अंदर थोड़ी कम साइड प्ले रखें। अगर आप इस टाइप से सेट कर दोगे तो आपके बाइक के अंदर कोई आवाज़ की प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो अब मैं क्या करता हूँ, इस बाइक को
सबसे पहले ये जो सारा प्रोसेस है फिटिंग कर देता हूँ और इसके बाद में आपको स्टार्ट करके जो आपने पहले भी आवाज़ सुनी है और अब भी आपको आवाज़ दिखाता हूँ, तो आपको मालूम चल जाएगा कि सेटिंग सही हुई है कि नहीं है। तो वही जो जितना भी हमने पार्ट्स खोला था वो सारा फिटिंग हो चुका है। जो कवर थे, साइड प्लेट थी और ये जो एक 6 नंबर एलिंग का गनर था, सारा प्रोसेस फिटिंग हो चुका है। अब आपके सामने बाइक को करते हैं स्टार्ट फिर से। तो देख लीजिए, आपने देखा होगा बाइक के आवाज़ में फ़र्क हो चुका है। तो चलिए करते हैं वीडियो को एंड। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके बता देना। अगर अच्छी लगे वीडियो को लाइक कर दे और मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ अगली वीडियो के अंदर। जब तक के लिए जय हिंद।